अरे कल तो गीता का बर्थडे है, चलो सभी लोग आज गीता के यहाँ चलते हैं और वहाँ जाकर धूमधाम से बर्थडे मनाएंगे। दीदी गाड़ी मंगवाइए, हम सब पैदल नहीं जाएंगे, बहुत ज्यादा पैर दुखने लगता है। हाँ राधा, मैं अभी भैया को बोलकर आती हूँ कि वो गाड़ी ढूंढ कर लाए। अच्छा ठीक है, मैं जाती हूँ। भैया जी हम लोग गीता के यहाँ जा रहे हैं, इसलिए आप जल्दी से गाड़ी लेकर आइए। अच्छा ठीक है, मैं अभी रोहन के घर जाकर पता करता हूँ गाड़ी है कि भाड़े पर लग गया है। अच्छा ठीक है, मैं पता करने जाता हूँ, अगर मिल जाएगा तो कॉल कर दूंगा, तो तुम लोग तैयार हो जाना। ठीक है जीजा जी, आप जल्दी से चले जाइए। मैं पैदल ही चला जाता हूँ, पता नहीं गाड़ी मिलेगा या नहीं। चलो आज हम सब गाड़ी पर बैठकर जाएंगे, बहुत ही मजा आएगा। अरे पहले गाड़ी मिलने तो दो, उसके बाद बातें बनाना। हे। आप ऐसे मत बोलिए, गाड़ी जरूर मिलेगा, समझे आप। माही रोहन कहाँ है? अरे ये तो गीता के पापा है। अच्छा मैं जल्दी सर पे पल्लू रख लेती हूँ। अरे वो तो 2 दिन से यहाँ नहीं है, दोस्त के शादी में गाड़ी लेकर चले गए हैं, शायद आज आते ही होंगे। तब तक आप इस कुर्सी पर आकर बैठिए। अच्छा रहने दो, मैं थोड़ी देर इंतजार कर लेता हूँ। भैया जी क्या मैं आपके लिए चाय बनाऊं? नहीं नहीं रहने दो, मैं चाय पीकर आया हूँ, इसलिए चाय नहीं पीऊंगा। इधर रोहन ट्रक लेकर जा रहा है। इधर गैया घास खाते खाते ट्रक के सामने आ जाती है। अरे गैया सामने से हट जाओ, नहीं तो पूरी तरह से घायल हो जाओगे। हट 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 हट, फुर फुर फुर। अरे गैया सामने से हट जाओ, दिखाई नहीं देता आगे ट्रक है। अरे ये गैया उधर जाने की बजाय मेरी तरफ क्यों आ रही है? लगता है मुझे जानती है ये गैया। अरे देखो तो जरा, ये किसकी गाय है? अरे ये तो मंगरू की गाय है, लगता है रास्ता भटक गई है। चल गैया, आज तुझे ट्रक से घर ले चलता हूँ, तुझे भी बहुत मजा आएगा, जल्दी से इससे ऊपर चली जा। गैया खुशी से उछलने लगती है और फिर पटरियों से ट्रक पर जाने लगती है। चलो गैया तुम आराम से बैठो, अब मैं गाड़ी चलाने जा रहा हूँ। रोहन गाड़ी के अंदर जाके बैठ जाता है। अरे काफी देर हो गया, अभी तक रोहन नहीं आया। अच्छा अब मैं घर चला जाता हूँ। अब मुझे दूसरा गाड़ी ही ढूंढना पड़ेगा, मैं जा रहा हूँ। अरे भैया जी रुकिए रुकिए, देखिए रोहन जी आ रहे हैं। क्या? अच्छा ठीक है, हाँ हाँ रोहन आ गया। अरे रोहन कहाँ रह गया था इतनी देर? अरे भैया क्या बताए, रास्ते में गाय आ गई थी इसीलिए देर हो गया। अरे रोहन तुझे आज फिर से एक काम लगाता हूँ, तू थका तो नहीं है ना? नहीं नहीं भैया, आप जल्दी बोलिए क्या काम है, मैं करूँगा। अरे रोहन पहले तू जाकर कुछ खा ले, उसके बाद बताता हूँ। नहीं नहीं भैया, मैं बारात में बहुत कुछ खा लिया हूँ, बहुत पेट भरा हुआ है, इसलिए मैं नहीं खाऊंगा, जल्दी बताइए क्या काम है। अरे रोहन तुझे गाड़ी लेकर चलना होगा, आज हम सब गीता के ससुराल जा रहे हैं। अरे वाह ठीक है भैया, मैं अभी गाड़ी लेकर चलता हूँ, पहले इस गाय को नीचे उतार देता हूँ। अच्छा ठीक है, जल्दी से गाय को नीचे उतार दे। गैया यहाँ का रास्ता देखी हुई है, इसलिए मंगरू के घर झट से चली जाती है। रोहन अब तू जल्दी घर चल, सभी लोग इंतजार कर रहे होंगे। अच्छा ठीक है भैया, मैं चलता हूँ। मैं पीछे बैठ जाता हूँ।
भैया जी अब बैठ गए, अब मैं गाड़ी चालू करने जा रहा हूँ। हाँ रोहन जल्दी गाड़ी चला, मैं बैठ गया हूँ। सभी जाने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड है और गाड़ी का इंतजार कर रहे हैं। पता नहीं जीजा जी अभी तक कहाँ रह गए हैं। मैंने सारे बर्तन भी निकाल कर रख दिए हैं। लगता है आज हम लोगों को पैदल ही जाना पड़ेगा। अगर पैदल जाना होगा तो मैं नहीं जाने वाली, तुम सब चली जाना, ठीक है। अरे इतना शोर मत करो, वो सब गाड़ी लेकर आते ही होंगे। अभी कॉल आया था, सभी रास्ते में है। चलो चलो सभी यहाँ आ जाओ, अब मैं जल्दी से सामान लदवा देता हूँ ट्रक पर। मैं बर्तन को रख दिया हूँ ट्रक पर, अब तुम लोग जल्दी से आ जाओ। मैं तो सबसे पहले जाऊंगी। अरे राधा दीदी, मीना दीदी, जल्दी से आ जाइए। चलो सभी लोग अच्छे से बैठ गए ना? हाँ हाँ, हम सब बैठ गए। इधर मंगरू भी बाइक पर बैठ गया है। चलो अब मैं ड्राइवर के पास जाकर बैठ जाता हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली कहानी में। थैंक यू।